आप सभी को नमस्कार। सबसे पहले तो हाईकोर्ट की एलडीसी की भर्ती परीक्षा का परिणाम आया है। जितने भी चयनित विद्यार्थी है उन सभी को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। हमने लगातार आपको एक ही बात कही है कि जब भी हम कोई भी चीज या कोई भी कार्य आपको बताने का प्रयास करेंगे, कभी भी आपको भ्रमित करने का प्रयास नहीं करेंगे। इसी चीज का परिणाम है कि आप हमारा पुराना वीडियो हाईकोर्ट की कट ऑफ से रिलेटेड देख सकते हो। मैंने पहले भी कहा था कि कम से कम 100 सवाल प्रत्येक विद्यार्थी के सही होने चाहिए। और जब हमने 100 सवाल की बात की तो विभिन्न प्रकार की बातें विद्यार्थियों के माध्यम से, चाहे मैसेज के माध्यम से आए, चाहे कमेंट के माध्यम से आए, तो वो कह रहे थे कि नहीं, इस प्रकार की कट ऑफ नहीं जा सकती, इस प्रकार की कट ऑफ की उम्मीद भी नहीं की जा सकती, क्योंकि जितने भी कट ऑफ के वीडियो थे सब 90 के नंबर के आसपास की ये बातें कर रहे थे। लेकिन हमने पूर्णतः आपको कहा था कि सही विश्लेषण करने का प्रयास करेंगे, और वो हमने 100 से कट ऑफ को शुरुआत किया था। और आज उसी चीज का परिणाम है कि 196 जो जनरल की कट ऑफ रही है वो लगभग 100 के आसपास रही। दूसरी, हमने आपको एक बात बताने का प्रयास किया था कि जब कट ऑफ आएगी, जनरल की कट ऑफ कम रहेगी, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस की, इनकी क्रमागत रूप से कट ऑफ बढ़ती जाएगी। तो विद्यार्थियों ने कहा, कई जनों ने इस चीज कहा कि आपको कोई आधार नहीं है, कोर्ट में चला जाएगा, इसमें यह होगा, इसमें होगा। तो मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं जो शायद आपको थोड़ा सा विचार करना चाहिए। देखो, मैंने एक बिंदु लगाया है, आरपीएससी और जो हाईकोर्ट के एग्जाम करवाते हैं उसमें अंतर क्या होता है। हो सकता है भविष्य में क्या होता है, कोर्ट के निर्णय किस आधार पर लिए जाते हैं, कई बार खंडपीठ बैठती है, तो एक अच्छे निर्णय उत्तरोत्तरवर्ती होते हैं, ये तो हम भी जानते हैं। पहले के जमाने में हमें कुछ पता ही नहीं होता था कि हमारी मार्कशीट कहाँ है, कैसे है, आंसर की क्या है। लेकिन आज आप देखोगे लगातार इतना सुधार आता जा रहा है एजुकेशन में कि आपकी कट ऑफ, आंसर की, मार्कशीट, सारी चीजें आपके पास मिल सकती है। किसी प्रकार की कोई धांधली होने का परिणाम स्वरूप ऐसी बातें नहीं हो सकती। लेकिन आप मानोगे जो एनपीएस है वो भी सभी राज्य कर्मियों के लागू है, लेकिन इस कोर्ट में आज भी ओपीएस ही लागू है। वहां एनपीएस जैसा सिस्टम नहीं। क्या सरकार इन पर लागू नहीं होती है? क्या होती है। और उसके बाद में जब भी आरपीएससी की कट ऑफ आती है, अगर कट ऑफ कम रहती है या कैटेगरी में थोड़ा बहुत भी अंतर आ जाता है, तुरंत कोर्ट के माध्यम से स्टे आ जाता है। लेकिन ये कोर्ट खुद करवा रहा है, कोर्ट की खुद एजेंसी करवा रही है, तो मान के चलो इन्होंने अपना मार्गदर्शन तय किया है। और पूर्व में जब कट ऑफ आई थी तो लोगों ने कहा था नहीं, ऊपर नीचे कट ऑफ आ गई इसलिए जो वैकेंसी कैंसिल हो गई थी। लेकिन उस वैकेंसी का पहले भी हमने बताया था कि वास्तविक कारण कहीं ना कहीं पेपर आउट होने की गुंजाइश थी, उसी कारण कैंसिल हुआ था। और आज जो वर्तमान की कट ऑफ आई है उसने ये तय कर दिया कि वास्तविक स्थिति क्या है। अब मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहता हूं जो शायद आपको ध्यान से देखना है। हम कंप्लीट चीज की चर्चा करेंगे, मैं आपको सारी गुणात्मक चीज बताने का प्रयास करूंगा। देखो, सबसे पहले तो आपको है कि जो भी 12 मार्च और 19 मार्च को पेपर देने के बाद में जो विद्यार्थियों का चयन हुआ है, ये देखो, उनको निसंकोच होकर अब टाइपिंग की तैयारी कर देनी चाहिए। मैंने पहले भी कहा था, एक वीडियो भी बनाया था, टाइपिंग का टसन या टाइपिंग से जुड़ी हुई जो भी चीजें, मैंने कहा कि उस समय आपको टाइपिंग का समय इतना नहीं मिलेगा। अगर किसी को लगता है कि मेरे इतने नंबर आ रहे तो वो आप प्रयास करो, क्योंकि आज की हुई टाइपिंग आपकी भविष्य में भी काम आएगी। क्योंकि आने वाले समय में आरएसएस एमएसबी बोर्ड के द्वारा भी एलडीसी की वैकेंसी आएगी, उसमें भी टाइपिंग टेस्ट होता है। जो हिंदी और इंग्लिश इसमें टाइपिंग टेस्ट होता है वो टाइपिंग टेस्ट उसी में होगा, आपको बेनिफिट मिलेगा। आज आप देखो 26 मई को टाइपिंग टेस्ट, तो एक विद्यार्थी के लिए 1 महीना टाइपिंग टेस्ट या 1.5 महीना टाइपिंग टेस्ट, अब कौन सा 1.5 महीना, कौन सा 1 महीना। आज आप देखो तारीख कितनी हो गई, जैसे मान लो 1 तारीख हो गई या 2 तारीख हो गई, मात्र 26 तारीख को आपको 26 दिन है। 26 दिनों में आप 10 से 15 दिन ही ढंग से टाइपिंग कर पाओगे, एक अच्छी तरीके से रिकवर कर पाओगे। तो मैंने पहले भी कहा था, लेकिन कुछ विद्यार्थियों ने शुरू की थी, कुछ ने नहीं की थी। तो अभी आपके पास समय है, तो आप ये कार्य आज ही प्रारंभ कर दो और एक अच्छा गुणवत्तापूर्ण जो इसमें रूल्स दिए हुए हैं, जो डेमोनेटाइजेशन की चीजें दी हुई है, आपको उनको फॉलो करते हुए ये कार्य करना है। तो हमने ये पहले बता दिया था आपको, कट ऑफ से रिलेटेड और टाइपिंग से जुड़ी। और सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि कल मैंने 2 वीडियो देख एक 2 बच्चों के माध्यम से सुना कि क्यों नहीं हम कोर्ट के माध्यम से स्टे लेके आ जाए। बिल्कुल आप ला सकते हो अगर आपके पास पैसे हैं तो।
और कई जने प्रयास भी करेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि जो कोर्ट ने खुद ने जो आयोग ने निर्णय लिया तो उनका कोई आधार तो है। बिना आधार कोर्ट का भी परिणाम नहीं निकालता, ये तो मान के चलो। इनकी एजेंसी है तो निश्चित रूप से इनके किसी न किसी मार्गदर्शन पर आधारित है। और आप मान के चलो इनको ये भी पता है कि आरपीएससी में क्या स्थिति होती है, लेकिन इनकी जो एजेंसी उसका अपना रूल है। आप ये महसूस करो 196। अब ये कट ऑफ कैसा है, ये शायद आपने विभिन्न प्रकार के माध्यम से वीडियो देखने के बाद में आपको पता भी चला होगा कि जितनी भी कैटेगरी में पोस्ट थी, जिस भी कैटेगरी में, उसका 5 गुना पास किया है। जैसे मान लो जनरल की 500 पोस्ट है तो उसके 2500, लेकिन जनरल में उसी बच्चे को पास किया जिसके कैटेगरी में जनरल लिखा हुआ था। अगर किसी के कैटेगरी में ओबीसी लिखा हुआ है तो उसको उस ओबीसी में ही पास किया है, और एससी लिखा तो उसको एससी में पास किया, ईडब्ल्यूएस लिखा हुआ तो ईडब्ल्यूएस में। और आप देखोगे ये 196, 200, 230, 224 ये कट ऑफ विभिन्न प्रकार की रही है। लेकिन जब मेन कट ऑफ आएगी उसके लिए आपको निसंकोच रेडी हो जाना है कि वो जनरल की सबसे ज्यादा होगी, फिर ओबीसी, फिर कैटेगरी आएगी। जो भी कैटेगरी आती है, जिस भी कैटेगरी की जो सीटें बनती है उसके आधार पर वो मेरिट लिस्ट बनेगी। लेकिन आपको ये तो मान के चलना है कि उस समय जो आज कट ऑफ की स्थिति जो क्रमागत रूप से ऊपर बढ़ती जा रही है ना, ये ऐसे उस समय नहीं बढ़ेगी। उस समय जनरल की कट ऑफ सबसे ज्यादा रहेगी। अब वो कितनी रहेगी, क्या रहेगी, हम बहुत जल्दी इसका निर्णय करेंगे। लेकिन यह तो तय है, टाइपिंग में जो पास होगा उसको सारे नंबर वैसे ही मिल रहे, ये तो हम भी जानते हैं। और फिर बच्चे ये नंबर तो इसको आप 200 नंबर से प्लस ही कट ऑफ रहेगी हमारी, कम नहीं रहेगी, ये तो हम मान के चलो। क्योंकि जो इनके आधार पर देखो ये 10% सीटें हैं तो 224 से इनके थोड़ा ज्यादा है तो ये 230 है, तो 200 के प्लस ही कट ऑफ रहनी है। आप मान के चलो 200 से प्लस कतई कट ऑफ नहीं रहेगी। इन नंबरों के आधार पर भले 196 पे ये कट ऑफ रही हो। तो ये हमने पूर्व में आपको चीज बताई। अब उसके बाद में देखो इसके बारे में ज्यादा आपको विचार करने की जरूरत नहीं है। ये अलग अलग पेपर में कितने क्वेश्चन कौन से चरण में डिलीट हुए, कौन से भाग में डिलीट हुए, इनकी ये चर्चा कर रहा है, जो शायद आप बेहतर तरीके से जानते हो। जो हमें किस चीज का अध्ययन करना है, किस चीज पे विचार करना है, वो मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। उस पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना है। देखो सबसे पहली चीज तो आ गई जो आपको पता है कि कट ऑफ में इतना अंतर क्यों। मैंने आपको पूर्व में बताया है, एक बार फिर बता रहा हूं, कट ऑफ में इतना अंतर की कोई विशेष स्थिति नहीं है। हमने पूर्व में भी आकलन किया कि पेपर का इतना लेवल नहीं। कुछ बच्चे हैं इंग्लिश से जुड़े हुए या मैथ से जुड़े हुए, उनका पेपर बहुत अच्छा हुआ है क्योंकि हिंदी इंग्लिश सरल आई तो सब्जेक्ट के बच्चे वैसे ही चले गए। और फिर रीजनिंग मैथ्स में भी आप देखोगे तो इतना वो जाने जितना वो इंग्लिश में की इतनी स्थिति थी नहीं मजबूत जितनी हम जानते हैं। और राजस्थान जीके तो हमारा पढ़ा हुआ था ही, तो इसमें कोई बर्डन वाली बात थे नहीं। उसके बाद मैंने मैथ्स की ऐसी कोई बात नहीं की है, कोई चर्चा में आ गया। आरपीएससी और कोर्ट के बारे में आपको मैंने पूर्व में बताया कि कोर्ट के अपने अलग रूल होते हैं, ये अपने अकॉर्डिंग एक स्वतंत्र संस्था मान लो आप, और ये अपने अनुसार ही कार्य करती है। इसमें कोई किसी का रोल नहीं होता, ना ही कोई ज्यादा किसी का इंटरफेरेंस होता है। और उसके बाद में हमारे आगे की प्लानिंग यही होनी चाहिए कि जो बच्चे पास हुए हैं और जिनके अच्छे नंबर आए हैं वो अपनी आगे की प्लानिंग करें और अच्छी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करें। ये हमारी आपकी शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया इसके लिए। थैंक यू सो